फ्रेंड, हाथ लगाएंगे और ये पत्तियां इसकी बंद हो जाती है। जितनी ये पत्तियों को आप हाथ लगाते जाएंगे इसकी पत्तियां बंद होती जाएंगी। बच्चों को ये सब बहुत ही अजूबा लगता है, मज़ा आता है उनको ये मैजिक देखने में। ये केवल हाथ लगाने से, टच करने से ही स्टिमुलस नहीं होता है। ये प्लांट ज़्यादा तेज हवा चलती है उससे भी इसकी लीव्स बंद हो जाती हैं, या बहुत तेज़ इसको गर्मी में आपने रखा है, दोपहर में, दिन में बहुत तीखी जो गर्मी होती है उससे भी इसकी जो है लीव्स बंद हो जाती है। ये देखिए मैंने कैसे हाथ लगाया और ये सारे पत्ते बंद हो चुके हैं। यहाँ तक कि वो जो छोटी सी ब्रांच है ना, यहाँ से भी ये पूरा का पूरा नीचे झुक जाता है। इसका एक्चुअली एक साइंटिफिक रीज़न होता है। इनकी सेल्स जो होती हैं वहाँ पर इसमें पानी भरा हुआ होता है और जैसे ही